हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू पार्ट 2 ऑफ द NIV मास्क वेंटिलेशन। हमने लास्ट वीडियो में देखा कि व्हाट इज NIV, व्हाट आर द इंडिकेशन, व्हाट आर द कॉन्ट्रा इंडिकेशन व्हिच वी सी बिफोर पुटिंग अ पेशेंट ऑन NIV। इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट व्हाट आर द डिफरेंट मोड्स ऑफ NIV। तो यहाँ पे मेजॉरिटी हम लोग जो कॉमनली यूज करते हैं इन ICU सेटिंग्स, देयर आर टू मोड्स, वन इज BiPAP एंड द अदर वन इज CPAP। हम लोग NIV मास्क सेटिंग में दो कॉमन मोड्स हैं जो कि यूज करते हैं। द वन इज BiPAP एंड द अदर वन इज CPAP। इन CPAP हम लोग एक कॉमन कांस्टेंट प्रेशर थ्रू आउट इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन मेंटेन करके रखने वाले हैं, क्योंकि ये उन पेशेंट्स में यूज किया जाता है जहां पर हम लोगों को पेशेंट की ऑक्सीजनेशन लेवल को इम्प्रूव करना है। फॉर एग्जाम्पल पेशेंट्स विद टाइप 1 रेस्पिरेटरी फेलियर, जिसको हम हाइपोक्सेमिक रेस्पिरेटरी फेलियर भी कहते हैं, जिसमें ऑक्सीजनेशन ऑफ द टिश्यूज बहुत कम हो रही होती है। So CPAP is useful in type 1 respiratory failure and the other setting is BiPAP. BiPAP में हम लोग दो प्रेशर सेटिंग यूज करते हैं, डिफरेंट इन इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन को। यूजुअली हम लोग जो प्रेशर देते हैं इंस्पिरेशन के टाइम पे इट इज मोर एंड लेस प्रेशर इज गिवन इन एक्सपिरेशन, एंड जो एक्सपिरेशन में प्रेशर दिया जाता है इट इज कॉल्ड EPAP एंड इंस्पिरेशन में जो प्रेशर दिया जा रहा है इट इज कॉल्ड IPAP। एंड इन EPAP इट इज इक्वल्स टू PEEP। PEEP इज पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर, जो कि एट द एंड ऑफ एक्सपिरेशन लगाया जाता है टू प्रिवेंट द कोलैप्सिंग ऑफ द एल्वियोलाई। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी फॉर द अपकमिंग नॉनसेट। इफ यू गाइज वांट मी टू मेक अ डिटेल्ड वीडियो फॉर NIV settings and different ventilator settings, you can comment down below so that I can make a detailed video, long video for this topic. So that's it for today. Thank you for watching and bye bye.